हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित। आप देख रहे हैं अमित टेक रिपेयर। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में देखेंगे कि आप किस तरीके से पेस्टेड जैक को चेंज कर सकते हैं, वो भी विदाउट एसएमडी। तो यहाँ पर बिना एसएमडी के हम सिर्फ सोल्डरिंग आयरन की मदद से यहाँ पर पेस्टेड जैक को चेंज करके आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। तो वीडियो थोड़ा फास्ट मैं फॉरवर्ड कर देता हूँ, जल्दी से आप इस वीडियो को लास्ट तक देख कर समझ सकते हैं। तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी तरीके से और भी मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियोस आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस ग्लू को काटेंगे आयरन की मदद से। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर से देख लेना।